अरे देखो बच्चों, अरे देखो, यहाँ तो एक मिनी ट्रैक्टर का ट्रॉली रखा हुआ है। अरे देखो, ये इसके तो बच्चों देखो टायर मिट्टी में दबे हुए हैं। ओह नो, देखो बच्चों, अरे इसके पास तो मिट्टी भरने वाला फावला रखा हुआ है। लेकिन बच्चों, ट्रॉली तो देखो मिट्टी में फंस गया। अब ये मिट्टी कैसे लेके जाएगा? ओह नो, अरे बच्चों, एक और ट्रॉली। यहाँ तो बच्चों एक और ट्रॉली मिट्टी में फंसा हुआ है। इसके साथ ही आया था बच्चों ये भी। और देखो, अरे एक और बच्चों, देखो यहाँ पर एक और ट्रॉली फंसा हुआ है। और देखो जरा बच्चों, अरे और भी है बच्चों। और देखो वहाँ पर भी। ओ इतनी सारी ट्रॉलियों को मिट्टी में कैसे फंसा दिया बच्चों? देखो इनके टायर दबे हुए हैं। और देखो फावला भी रखा हुआ है बच्चों। ये सभी ट्रॉली मिट्टी लेकर जाने वाली हैं बच्चों। ट्रैक्टर्स तो इनके आए नहीं हैं इनके साथ बच्चों। ट्रैक्टर कहाँ है? ओ ये रहे बच्चों ट्रैक्टर, देखो। अरे देखो सभी ट्रॉलियों के ट्रैक्टर तो बच्चों साथ में आए हुए हैं। ये देखो, देखो बच्चों देखो। अरे ट्रैक्टर देखो जरा, तुम्हारी ट्रॉली तो यहाँ फंसी हुई है बच्चों। इनको हमें बाहर निकालना होगा ट्रॉलियों को। चलो हम इनको जल्दी से बाहर निकालते हैं और ट्रैक्टर में जोड़ के बच्चों मिट्टी भरेंगे। जल्दी से बाहर निकालेंगे। ओ देखो, ये देखो बच्चों ट्रॉली बाहर आ गया। चलो फावले की मदद से इसमें बच्चों मिट्टी भरेंगे। ये देखो, अरे बहुत बढ़िया, भरते जाएंगे अच्छे से। ये देखो, वाह, अरे जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ जल्दी से। देखो बच्चों, यहाँ से एक ट्रॉली को भेज दिया निकाल करके बच्चों। अब तो नेक्स्ट वाली ट्रॉली की बारी है। चलो इसको भी निकालते हैं बच्चों मिट्टी से बाहर। ओ देखो, और देखो बच्चों ट्रैक्टर में भी जोड़ दिया। चलो अच्छे से मिट्टी भरेंगे बच्चों अब। ये देखो, और भरेंगे, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, ये भर दिया मिट्टी को। अरे जाओ ट्रैक्टर, तुम भी ले जाओ मिट्टी को जल्दी से। जाओ ले जाओ। ओ बच्चों गया यहाँ से भी एक ट्रैक्टर। अब चलो नेक्स्ट ट्रॉली के पास चलते हैं। जल्दी से इसको भी बाहर निकालते हैं बच्चों। चलो ट्रॉली को बाहर निकालते हैं। ओह वाह, ये निकल आई बच्चों ट्रॉली मिट्टी से बाहर। चलो अब इसमें भी जल्दी से मिट्टी भरेंगे ट्रॉली में। ओ बहुत बढ़िया, अच्छे से भरेंगे बच्चों। ये देखो, और भरेंगे। वाह, ये भर गया देखो बच्चों ट्रॉली। अरे जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ, तुम्हारा ट्रॉली भी हमने मिट्टी से बाहर निकाल के और उसमें मिट्टी भर दिया। ओ गया बच्चों एक और ट्रैक्टर। चलो नेक्स्ट ट्रॉली के पास चलते हैं। ये रहा बच्चों अगला ट्रॉली। चलो इसका भी जल्दी से हम बच्चों बाहर निकालते हैं। ओ ये निकाल दिया बाहर। वाह बहुत बढ़िया। चलो जल्दी से बच्चों इसमें भी मिट्टी भरेंगे। वाह, और भरेंगे बच्चों अच्छे से। ये देखो, ट्रॉली को बच्चों पूरा भरेंगे। ये भर दिया बच्चों ट्रॉली को। अरे जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ तुम भी जल्दी से। तो गया बच्चों एक और ट्रॉली। चलो अब इसको बाहर निकालना होगा। लास्ट वाला ट्रॉली है बच्चों ये तो। और लास्ट वाला ही बच्चों देखो ट्रैक्टर बचा है। चलो इसमें भी जल्दी से हम मिट्टी भर देंगे बच्चों बाहर निकाल के। ओ ये निकाल दिया बाहर। चलो इसमें भी मिट्टी भरते हैं बच्चों। ये देखो, अच्छे से भरेंगे बच्चों मिट्टी। वाह, और भरेंगे, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों ट्रॉली को पूरा भर देंगे। बहुत बढ़िया। अरे जाओ ट्रैक्टर, तुम भी ले जाओ जल्दी से अपना ट्रॉली को। ओ बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, मिट्टी में फंसी हुई ट्रॉलियों को हमने यहाँ से निकाल के मिट्टी भर के भेज दिया। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।